हेलो दोस्तों, आज अपन बात करेंगे कफ एंड कोल्ड के लिए बहुत ही बेहतरीन सिरप आता है जिसका नाम है मूनकॉप अल्ट्रा सिरप। इसके अंदर डेक्सोमेथार्फन, अम्ब्रोक्जल, क्लोरोफिनामिन और फिनाइलफेरिन रहता है, जो मेंथोल फ्लेवर में आपको स्ट्रॉबेरी फ्लेवर में आसानी से मिल जाती है। प्राइस की बात करें तो इसका 130 प्राइस रहता है। ये आपको कफ में रिलीफ देता है। अगर आपको एलर्जी खांसी हो रही है तब भी आपको रिलीफ देता है। अगर आपको जुकाम से परेशान हो रहे हो, छाती में कफ जम जाता है, उसमें भी ये आपको रिलीफ देती है। बहुत ही बेहतरीन सिरप है, इससे खांसी भी ख़त्म हो जाती है। बहुत ही बेहतरीन सिरप है।